वी विल हैव क्विक रिविजन ऑफ द पोर्शन इंक्लूडेड फॉर यूनिट टेस्ट. योर यूनिट टेस्ट इज स्टार्टिंग फ्रॉम थर्सडे. फॉर यूनिट टेस्ट फ्रॉम अप्लाइड फिजिक्स वी हैव चैप्टर नंबर 9 ऑप्टिक्स. सो मेंशन इन नोटबुक रिविजन पार्ट 1. रिविजन पार्ट 1. रिविजन इन ब्रैकेट पार्ट 1. सेकेंड लाइन ला लिया. चैप्टर 9 ऑप्टिक्स. चैप्टर 9 ऑप्टिक्स. चैप्टर 9 ऑप्टिक्स. वी विल हैव क्विक रिविजन फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू सो दैट यू कैन स्टडी इट वेल एट होम ऑल्सो. इज दैट क्लियर? एज नेम सजेस्ट वी ऑल नो इन ऑप्टिक्स we study about light. Light is given by source. When source gives emits light, that light does not get confined to the source. Instead, it starts spreading away from the source in all possible direction. In 11, we will consider the light emitted by source in the form of ray, and we focused on ray optics. While studying ray optics, assuming light in the form of ray, we studied its propagation through homogeneous medium, homogeneous and of infinite length. Along its path, there is no any obstruction. So, it propagates, it travels up to infinite distance in a straight line, if the medium is homogeneous in nature. No any effects we observe in such case. We studied few phenomena, effects observed by light, like reflection, refraction, dispersion, double refraction, double reflection, etc. Assuming light traveling through medium is non-homogeneous in nature, means the light passing through the medium has regions separated from each other by some boundary. Before boundary, if refractive index of the region 1 is N1, after boundary, the refractive index of region 2 will be N2. So, both media on both sides of that boundary have different natures. Out of both, optical density jiski kam hai, usko hum rarer bolte hai. Optical density yani ki refractive index. जो मीडियम का ज्यादा है उसको हम क्या बोलेंगे? डेंसर बोलेंगे. सो इन द मीडियम इफ इज नॉन होमोजेनियस लाइट सफर्स डिफरेंट फिनोमेनो एंड वी गेट फिनोमेनो ऑफ रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन एक्सेट्रा. दसवीं तक आप लोगों ने क्या सीखा था? रिफ्लेक्शन इन डिटेल्स. For 11, they have taken quick revision. If reflection takes place from plane surface, reflection takes place from curved surface. Reflection occurs if the boundary separating two media is from denser medium. Means before the boundary, if the medium is optical, allowing light to travel through it beyond the boundary, आएगा क्या? नहीं आएगा. तो बाउंड्री इफ फ्रॉम डेंसर मीडियम देन यू ऑब्जर्व रिफ्लेक्शन. बराबर? वो आप लोगों ने दसवीं तक पूरा सीखा है. इन 11 दे इंट्रोड्यूस्ड रिफ्रैक्शन इन डिटेल. सो व्हाइल्स रिफ्रैक्शन व्हेन रिफ्रैक्शन ऑकर्स रे ऑफ लाइट ट्रेवलिंग फ्रॉम वन मीडियम changes its direction and enters in
other medium. Both media on both sides of the boundary are optical in nature. They allow the light to pass through it. But when it changes the medium after crossing the boundary, what happens? Its direction changes. It gets deviated from its original path because velocity changes. Here, velocity of light is different in different media. The media having greater refractive index, the velocity of light passing through it is smaller. For the media having smaller refractive indexes, which are more rarer, the velocity of light is comparatively greater. And when light passes from, suppose, rarer to denser, then accordingly velocity should decrease when enters in the denser medium and hence bends towards the normal, does not follow the same initial path. ये आप लोगों ने सीखा था. सो दैट इज रेयरर टू डेंसर. द रिफ्रैक्शन मे ऑकर फ्रॉम डेंसर टू रेयरर ऑल्सो. खाली मीडियम चेंज होना चाहिए और दोनों मीडिया शुड बी ट्रांसपेरेंट फॉर लाइट. दे शुड अलाउ द लाइट टू पास थ्रू देम वेरी इजीली. तो हम लोगों को क्या मिलता है? रिफ्रैक्शन मिलता है. तो हम लोग क्या करेंगे? लेट अस फाइंड the extent, the amount by which velocity has got affected. Rarer to denser velocity कम होगी. अगर denser to rarer जा रहा है तो velocity क्या हो जाती है? Second media में ज्यादा हो जाती है and hence it bends a little away from normal. बराबर ना? ये आप सबको मालूम है. तो at when refraction occurs, velocity gets affected. The amount, the extent to which velocity is affected is found by taking ratio velocity in first medium to velocity in second medium. And that ratio we call as relative refractive index of second medium with respect to first medium. So concept of refractive index, either relative or the other, is called absolute refractive index. If always light comes from air or after refraction moves in air, one of the media in the given pair, if we assume as air, then it is called absolute refractive index of given medium. If two media are other than air, then we call relative refractive index of second medium with respect to first medium. Have you got it? Write down. Formulae for refractive index. Formulae for refractive index. Formulae refractive index. क्या क्या फॉर्मूले हम लोगों ने लर्न किए वो हम लोगों ने सब सीखा है. मैं खाली रिवीजन ले रही हूँ. क्या किया हम लोगों ने? एन लिया था. सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ रिफ्रैक्टेड मीडियम इन विच लाइट गोज आफ्टर रिफ्रैक्शन विथ रिस्पेक्ट टू फर्स्ट मीडियम. कौन सा फॉर्मूला था? पहला वाला, वेलोसिटी इन इनिशियल मीडियम अपॉन वेलोसिटी इन सेकेंड मीडियम रिफ्रैक्टेड मीडियम. लिखो मेरे साथ साथ, लिखना है आप लोगों को. V1 by V2. You know V is equal to n lambda. Velocity is always equal to frequency of light into its wavelength. Frequency never changes. N की value कभी भी change नहीं होती है. Red color का light water में जाए, glass में जाए, air में जाए, red color change होता है क्या? So frequency कभी भी change नहीं होती है. Even reflection occurs, refraction occurs, dispersion occurs. चाहे कुछ भी हो जाए, फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं होती. सो एन लैम्डा 1 अपॉन एन लैम्डा 2, बिकॉज फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट इन बोथ मीडिया नेवर चेंज. सो इट विल बी देन लैम्डा 1 डिवाइडेड बाय लैम्डा 2. राइट डाउन. सब लिखना है. ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है. V1 बाय V2, लैम्डा 1 बाय लैम्डा 2. Then third is sine I upon sine R in terms of angles, incident and reflection. Sine I upon sine R.
fourth formula we studied was real depth upon apparent depth, right? The real depth upon apparent depth. ये सब फॉर्मूले हम लोगों ने लर्न किए और एक फॉर्मूला हमने यूज लर्न किया n of 2 विद रिस्पेक्ट टू 1 इज ऑलवेज इक्वल टू 1 अपॉन n of 1 विद रिस्पेक्ट टू 2. ये भी लिख डालो, ये भी एक फॉर्मूला हम लोगों ने लर्न किया है. इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिंग इंडेक्सेस ऑफ द टू मीडिया इट इज n2 अपॉन n1. Refractive index of second media with respect to air upon refractive index of first media with respect to air. So n2 upon n1, ये भी हम लोग formula use कर सकते हैं. When you calculate the values of all these, they always come same. ये समझा आप लोगों को? अभी उसके ऊपर MCQ नहीं तो VSA type 1 mark का question आ सकता है. Wavelength of light while traveling through first medium will be given. Wavelength of light when enters in the other medium, lambda 2 also will be given. And they will ask you to find refractive index of second medium with respect to first. ऐसा सकता है ना? Write down numeric. मैं sample numeric ले रही हूँ. ऐसा कुछ नहीं, ये exam में है. Wavelength of light in water, wavelength of light in water is 4000. Wavelength of light in water is 4000. अभी वेवलेंथ है ना कि क्या डिस्टेंस रहता है, लेकिन फॉर दिस लाइट रेज ऑफ एनी कलर द डिस्टेंस दैट वेवलेंथ इज वेरी वेरी स्मॉल. सो जनरली इट इज नॉट एक्सप्रेस इन मीटर्स. जनरली स्मॉल डिस्टेंसेस आर एक्सप्रेस्ड इन स्मॉलर यूनिट्स ऑफ डिस्टेंस. मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, माइक्रोमीटर, आप लोगों को मालूम है माइक्रोमीटर ऑफ द ऑर्डर 10^-6. लेकिन उससे भी अगर कम डिस्टेंस है दो पॉइंट्स में तो कौन सा यूज करते हैं हम लोग? एंगस्ट्रॉम यूनिट. एंगस्ट्रॉम यूनिट यानी कि कितना आता है बोलो? 10^-10 मीटर. इतना कम डिस्टेंस है. तो अगर डिस्टेंस बहुत कम है तो हम लोग मीटर में एक्सप्रेस नहीं करते हैं. कौन सा यूनिट यूज करते हैं? एंगस्ट्रॉम यूनिट, AU, राइट डाउन 4000 AU. In water 4000 AU and in glass is equal to. अभी हम मुझे बताओ वॉटर से जा रहा है सपोज अभी ग्लास में जाने वाला है. सो इट इज मूविंग फ्रॉम रेयरर टू डेंसर. ये तो आपको समझ में आया. तो डेंसर है तो वेलोसिटी क्या हो जाती है? कम हो जाती है. देखो अभी क्या होता है, वेलोसिटी कम होती है. लैम्डा चेंज होता है क्या? नहीं. एन चेंज होएगा? नहीं. तो वेलोसिटी कम हो जाती है यानी कि लैम्डा की वैल्यू भी कम होनी चाहिए. अगर लैम्डा चेंजेस देन ओनली वी विल गेट अफेक्टेड. इफ वी इज लेस देन लैम्डा शुड डिक्रीज. तो ग्लास में वही लाइट की वेवलेंथ कम हो जाएगी. उतना तो समझ में आता है ना? तो उन लोगों ने दिया है 2500 एंगस्ट्रॉम यूनिट. इन ग्लास लैम्डा जी इज इक्वल टू 2500 एंगस्ट्रॉम यूनिट. फाइन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विथ रिस्पेक्ट टू वाटर. फाइन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास. फाइन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विथ रिस्पेक्ट टू वाटर. With respect to water. अभी respect with respect to यानी कि क्या? Light glass में जा रहा है और कहां से आ रहा था? Water में से. Water में से आके कहां जा रहा है? Glass. समझा? अभी कैसे निकालेंगे बताओ?
refractive index of glass with respect to water, second medium with respect to first medium. बराबर. तो first medium का है water है. So what is lambda in water upon lambda in क्या आएगा glass. हाँ, आप लोगों को जज करना है रिलेटिव विथ रिस्पेक्ट टू के आगे का जो वर्ड है दैट इज द फर्स्ट मीडियम और विथ रिस्पेक्ट टू का पहले का जो वर्ड होता है ना वो क्या होता है सेकंड मीडियम होता है. तो सेकंड अप विथ रिस्पेक्ट टू वन यानी कि वन अपॉन टू, टू अपॉन वन नहीं लेना है. समझा. सो इट विल बी देन एंगस्ट्रॉम यूनिट का कहां कन्वर्जन करेंगे मीटर में. मल्टीप्लाई बाय 10 रेस टू माइनस 10. हियर आल्सो मल्टीप्लाई बाय 10 रेस टू माइनस 10. सो कितना आएगा बोलो 4000 10 रेस टू माइनस 10 अपॉन 2500 इनटू 10 रेस टू माइनस 10. बोथ विल गेट कैंसल. दिस टू विल गेट कैंसल. सो 40 अपॉन 25 कितना आएगा 25 वन्स आर रिमेनिंग 50. 15 एक्स्ट्रा जीरो या तो 150 हो गया तो कितना आएगा 1.6. अभी ये रेशियो ऑफ सेम क्वांटिटी है वेवलेंथ अपॉन वेवलेंथ वेलोसिटी अपॉन वेलोसिटी तो विल बी अ प्योर नंबर. इट विल नेवर कैरी एनी यूनिट. उसको यूनिट नहीं आता है वो यूनिटलेस एक प्योर न्यूमेरिक नंबर है. समझा. तो ऐसे शॉर्ट बिट क्वेश्चंस आ सकते हैं रिफ्रैक्शन के ऊपर. मैंने एक एज अ सैंपल मैंने ये फॉर्मूला से एक न्यूमेरिक आपसे सॉल्व करके लिया है. दे माइट गिव यू वैल्यू ऑफ आई दे माइट गिव यू वैल्यू ऑफ आर टेकिंग साइन रेशो दे माइट आस्क यू टू फाइंड वैल्यू ऑफ एन. ऐसा भी हो सकता है कौन से भी फॉर्मूला के ऊपर ये ऐसे न्यूमेरिक आ सकते हैं. सो दिस इज अबाउट जनरल रिफ्रैक्शन. We studied total internal reflection as a special case of refraction in which we studied light from denser medium entering into rarer medium. बराबर है. When light from denser medium is incident at angle exactly equal to critical angle for given pair, then it grazes along the surface after refraction for which value of r is equal to 90 and if angle of incident in denser medium is greater than critical angle for the given pair of media then angle of refraction becomes greater than 90 and light gets internally reflected following rules of reflection in the same denser medium from which it is incident even if on the other side the medium is optical. Actually optical medium है light को allow करता है उसमें passage के लिए फिर भी हम लोगों को reflection मिलता है. So this is different for ordinary reflection. Ordinary reflection में क्या होता है on the other side the medium should be opaque. लेकिन ये opaque ना होते भी if satisfies such condition we are able to reflect it in the same transparent medium from which is incident and we studied phenomenon of total internal reflection for the given pair to find value of IC we use Snell's law. एक केस ली थी हम लोगों ने अगर I is equal to IC then R is equal to 90 and then by using Snell's law sin I upon sin R sin 90 will be 1 and sin I will be sin IC. So we proved sin IC is refractive index of second medium with respect to first forming the pair. ये हम लोगों ने formula derive किया था. So here you are introduced with the definition of critical angle. Second question लिख डालो definitions. Formula लिखी है ना उसमें space रखो थोड़ी जगह रखो आगे के formula हम लोग list करेंगे. Next point लिखो definitions. Definitions ये solve करके रखना है book में और ऐसे बहुत सारे numerics घर पे solve करो practice के लिए. Second point definitions कौन सी लेंगे पहली वाली critical angle. Number one critical angle. Number one critical angle.
थोड़ी उधर भी स्पेस रखो, समझा? लास्ट लाइन डेरिवेशंस, थर्ड पॉइंट लिखो डेरिवेशंस, डेरिवेशंस। अभी कौन सा डेरिवेशन हो सकता है? रिलेशन बिटवीन आईसी एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ द डेंसर मीडियम इन द पेयर। ये एक्सप्लेनेशन हम लोगों ने लिया था ना, डेरिवेशन है ना, तीन मैंने मैं बोल रही हूँ, पहले फॉर्मूली बाद में डेफिनेशन, नाउ थर्ड पॉइंट इज डेरिवेशन। उसका पहला लिखो डिराइव द फॉर्मूला फॉर क्रिटिकल एंगल। डिराइव फर्स्ट क्वेश्चन, डेरिवेशन में का फर्स्ट क्वेश्चन लिखो डिराइव द फॉर्मूला फॉर क्रिटिकल एंगल, डिराइव फॉर्मूला फॉर और एक्सप्रेशन टाइप वन, फॉर्मूला मतलब एक्सप्रेशन, डिराइव एक्सप्रेशन फॉर क्रिटिकल एंगल। ये दो मार्क के लिए पूछा जा सकता है। हाँ, हम लोगों ने कुछ डेफिनेशन स्टडी किए, शॉर्ट बिट क्वेश्चंस, हम लोगों ने कुछ फॉर्मूले डिराइव किए, रिवाइज किए, अभी हम लोग उसके एक्सप्लेनेशन के बाजू जा रहे हैं। तो ये डेरिवेशन भी दो मार्क के लिए आ सकता है। डिराइव रिलेशन बिटवीन आईसी एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन और म्यू, ये दो मार्क के लिए हो सकता है। तो क्या करेंगे, चालू कैसे करेंगे, पहले आप लोगों को डायग्राम डालनी पड़ेगी। डायग्राम के समय क्या करते हैं हम लोग, ये रहेगा डेंसर मीडियम, ये रहेगा रेरर मीडियम। डेंसर मीडियम से लाइट आ रहा है एंड एंगल इफ इज इक्वल टू आईसी देन एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इन रेरर मीडियम विल बी 90 एंड लाइट विल ग्रेज अलोंग द बाउंड्री। ये बाउंड्री है एक्स वाई सेपरेटिंग डेंसर मीडियम विथ रेरर मीडियम। तो ये डायग्राम निकालनी पड़ेगी, राइट आंसर लिखो उसका, क्या क्या आंसर में क्या क्या लिखना है। आंसर पॉइंट नंबर वन, डायग्राम व्हेन आई इज इक्वल टू आई सी, डायग्राम आई इज इक्वल टू आई सी, राइट डाउन। नंबर टू, स्नेल्स लॉ, स्नेल्स लॉ एस एन ई डबल एल अपोस्ट्रोफी एस, स्नेल्स लॉ हम लोग लेते हैं ना, स्नेल्स लॉ, साइन आई अपॉन साइन आर इज म्यू ऑफ रेरर मीडियम विथ रिस्पेक्ट टू डेंसर। तो साइन आई सी अपॉन साइन 90, सो साइन आई सी विल बी म्यू ऑफ सेकेंड मीडियम विथ रिस्पेक्ट टू फर्स्ट मीडियम। टेक साइन इनवर्स ऑन बोथ साइड, यू नो म्यू ऑफ टू विथ रिस्पेक्ट टू वन इज वन अपॉन म्यू ऑफ वन विथ रिस्पेक्ट टू टू। इफ यू टेक साइन इनवर्स ऑन बोथ साइड, साइन इनवर्स ऑफ साइन विल बी ओनली आई सी। So if other medium is air, then mu of one with respect to two will be mu of denser medium. Only if the other medium is air. So I see its sine inverse one upon mu of denser medium. ये हमारा last expression आएगा। समझते हैं आप लोग? Snell's law use करके फिर आप लोगों को आगे जाना पड़ेगा। पॉइंट नंबर थ्री, स्पेशल कंडीशन, सेकंड स्नेल्स लॉ लिखना है। देन व्हेन आई इज इक्वल टू आई सी आर इज इक्वल टू 90, व्हेन आई इज इक्वल टू आई सी आर इज 90, ये कंडीशन लेके आप लोगों को आगे जाके एक्सप्रेशन प्रूव करना है। समझा कौन से पॉइंट्स आने चाहिए? और दिस ऑप्टिकल, और अभी ये जो एक टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन फिनोमेनन ऑब्जर्व हो जाता है ना, उसका यूज बहुत है। बेस्ट एग्जांपल ऑफ एप्लीकेशन ऑफ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन फिनोमेनन इज कंस्ट्रक्शन वर्किंग एंड यूजेस ऑफ ऑप्टिकल फाइबर्स। ऑप्टिकल फाइबर्स के प्रिंसिपल यही है, दे वर्क ऑन द प्रिंसिपल ऑफ फिनोमेनन TIR and they are now widely used. They have plenty of applications in number of fields. Always they transmit light signals without any loss of light energy over a long distances. Optometry, नहीं तो endoscopy, endoscopy में भी laser, आप लोग optical fiber use करते हैं ना, एंडोस्कोप में क्या करते हैं, इंटरनल जो ऑर्गन है बॉडी के वो हम लोग जज करते हैं,
तो ऑप्टिकल फाइबर ही अंदर जाता है बॉडी के अंदर विदाउट एनी ऑपरेशन, विदाउट एनी कटिंग ऑन युअर बॉडी. कुठली इंजुरी होत नाही बॉडीला. ते एंडोस्कोपी, सर्जरी, कॅन्सर ट्रीटमेंट आणि टेली कम्युनिकेशन. वन सिग्नल लाईट टाईप, लाईट जे सिग्नल्स असतात ना ते जास्ती करून ऑप्टिमेट्रीमध्ये वापरले जातात इन द फॉर्म ऑफ लाईट. इफ यू वॉन्ट टू सेंड इलेक्ट्रिकल सिग्नल देन फर्स्ट यू हॅव टू कन्वर्ट देम इन लाईट अँड देन विल पास थ्रू ऑप्टिकल फायबर्स. सो युजेस ऑफ ऑप्टिकल फायबर्स इज प्लेंटी अँड इन डिफरंट स्पीड्स. सो असा ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है. राइट डाउन क्वेश्चन. अभी क्वेश्चन लिखे ना हम लोगों ने डेरिवेशन, उसमें ऐड करो नंबर टू, यूजेस ऑफ ऑप्टिकल फाइबर. स्टेट यूजेस ऑफ ऑप्टिकल फाइबर. स्टेट यूजेस ऑफ ऑप्टिकल फाइबर. सो इन टुडेज लेक्चर वी जस्ट समराइज व्हाट इज रिफ्रैक्शन. वी कंक्लूडेड formula for refractive index relative, we solve few numeric, then we proceeded further to study total internal reflection. That time you have to define IC. You can find derivation for IC of given pair. If mu of denser medium with respect to air is known to you, ह्याच्यावर डेरिवेशन येतं किंवा न्यूमरिक पण सॉल्व करता येईल तुम्हाला. त्याच्यानंतर आपण त्याचे युजेस बघितले की टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जनरली ऑप्टिकल फायबर्स इज द मेजर इन्स्ट्रुमेंट. नाहीतर रिफ्लेक्टिंग प्रिझम्स, लुमिंग इफेक्ट हे सगळे ऑप्टिकल टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शनचे ऍप्लिकेशन्स आहेत. ब्रिलियन्स ऑफ डायमंड, कुठल्या तरी एका अँगलला तुम्ही डायमंड फिरवलात ना कुठल्या तरी एका फॅसेटला तुम्हाला तो कसा वाटतो, मोर शायनी. अँड दॅट शायनी इज ड्यू टू टोटल इंटरनल reflection. So uses of total internal reflection or uses of particularly optical fiber, असे पण क्वेश्चन एक्झाम मध्ये येतात. आपण लिस्ट करत चाललोय ना. सो टुडे वी हॅव कम्प्लिटेड द रिव्हिजन अप टू फिनॉमिनॉन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन. आता उरलंय काय, आपलं डिस्पर्शन उरलंय, प्रिझम फॉर्म्युला उरलाय, बरोबर ना. ते आपण कधी घ्यायचं, नेक्स्ट लेक्चरला. अंडरस्टूड. आता ह्याची प्रॅक्टिस करा घरी, हे सगळे आन्सर्स लिहून बघायची.